हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो चैनल। सिंपली आज की वीडियो आपको बताने वाला हूँ जितने हमारे एमआई फ़ोन होते हैं उनमें साउंड प्रॉब्लम जो आता है, जैसे डायल पैड का साउंड हुआ है, ठीक है। चार्जिंग पे आप जब चार्जिंग को लगाते हैं फ़ोन तो वो साउंड हुआ है, ठीक है। आप फ़ोन को बंद करते तो वो साउंड हुआ, यदि आप ये बैक करते तो वो वाला साउंड हुआ। ये सारे साउंड जो होते हैं गाइस, ठीक है, यदि आपके बंद हो गए हैं गाइस, ठीक है, या फिर बंद हैं आपको और चालू करने गाइस, ठीक है, तो दोनों ही बातें होती मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अनेबल और डिसेबल कर सकते हैं इनको गाइस, ठीक है। आज की वीडियो सब मैं आपको बताने वाला हूँ, बट आपको एक मेरा काम करना, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करेगा, जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ साथ बेल आइकन पे प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी नई मज़ेदार वीडियो आपके लिए सब लाता रहूँगा। सो चलिएगा शुरू करते हैं आज की वीडियो में। कुछ टाइम वेस्ट किएगा, कुछ बकवास किएगा आज, तो बस सिंपली करना क्या आपको, सिंपली आपको सेटिंग के ऑप्शन जाना है, ठीक है। सेटिंग के ऑप्शन आप सिंपली आपको साउंड ढूंढना क्या ढूंढना, साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है आपको। सिंपली यहाँ पे देखिए आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन आना आपको देखने मिल जाता है। नोटिफिकेशन जो साउंड होता है ऊपर से कोई नोटिफिकेशन आती है, ठीक है आपकी, तो आप यहाँ से उसको देख सकते हैं, उसका साउंड इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आप देखिए मीडिया रिंगटोन अलार्म, मीडिया जो होती है, आप गाना सुनते हैं, म्यूजिक सुनते हैं, वीडियो भी देखते हैं, तो इसमें आपको ये वॉल्यूम होता है वो यहाँ से कम ज़्यादा हो सकता है अंदर से। तो रिंगटोन आदि आपको कोई कॉल करता है तो आपकी रिंगटोन स्लो बजती, तो यार वो ये प्रॉब्लम होती है। यहाँ से आप उसको फास्ट या तेज़ कर सकते हैं, ठीक है, उसकी आवाज़ को। ये अलार्म का साउंड होता है थर्ड वाला गाइड, ठीक है। सिंपली आपको बता रहा हूँ, अब नीचे आपको क्या करना है, नीचे आपको यहाँ एडिशन सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ पे देखिए जितने भी साउंड होते हैं आपके फ़ोन से आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। डायल पैड टोन्स, यानी कि आपको जो आप किसी का नंबर लगाते हैं डायल पैड पे, तो उसका जो की का जो हमारा साउंड आता है वो यहाँ से आप अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। यदि आपका डिसेबल तो आपको अनेबल करना है तो यहाँ से सिंपली अनेबल कर सकते हैं। टैप साउंड, टैप साउंड क्या होता है, यदि आप बैक करते हैं, ठीक है, जैसे मैं बैक करता हूँ, यहाँ से देखिए बैक करता हूँ, जो साउंड आता है ये टैप साउंड होता है, ठीक है। प्ले साउंड वैन लॉकिंग डिवाइस, तो गाइज ये होता है हमारा जब आप अपना फ़ोन बंद कर देते हैं, यदि आप यूट्यूब यूज़ करने का, ठीक है, यूट्यूब आप क्या करते हैं, गाना सुनते हैं तो आपका जो बंद कर देते हो, आपका जो बैकग्राउंड में म्यूजिक भी चलता रहे उसमें ये आपका ऑप्शन काम देता है, ठीक है। प्ले साउंड वैन टॉकिंग स्क्रीनशॉट, सॉरी गाइस, टेकिंग स्क्रीनशॉट, जब स्क्रीनशॉट क्लिक करते हैं तो यदि मैं स्क्रीनशॉट ऐसे क्लिक किया तो इसमें जो साउंड निकल के आ जाएगा, ठीक, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। प्ले साउंड वैन इंस्टॉलिंग ऐप्स, यदि आप किसी ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो आप साउंड आता है, वो भी आप यहाँ से उसको अनेबल कर सकते हैं। प्ले साउंड वैन डिलीटिंग आइटम्स, यदि आप किसी आइटम को डिलीट करते हैं तो आपको किसी का कैसे भी किसी साउंड सा आता है तो आप इसको अनेबल डिलीट यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। प्ले साउंड वैन चार्जर इज कनेक्टेड, यदि आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लाने आते हैं तो हमारा जो एक आवाज़ साउंड सा आता है, एक यूनिक साउंड सा आता है, ठीक है, वो आप यहाँ से उसको अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। प्ले ऑडियो एंड स्टार्टअप, मतलब गाइस ये होता है गाइस क्या, यदि आप कोई ऑडियो प्ले करते हैं तो उसमें ऑटो होता है गाइस, ठीक है, मतलब ऐसे प्ले ऑडियो एट स्टार्टअप, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो मीडिया का जो गाने सुनते हैं गाइस, ठीक है, वो उससे मतलब अनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है, ये ऑन है ऑफ कर सकते हैं ऐसे कि जैसे आप ऑन करेंगे किसी म्यूजिक को तो उसमें एक आवाज़ आती है, ठीक है, वो आप यहाँ से उसे अनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहले विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसे नए मेरा वीडियो आपके हिसाब में लाता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मस्त रहे, स्वस्थ रहें, जय हिंद, जय भारत गाइज।